পশ্চিমবঙ্গ অগ্রহরী বৈশ্য সমাজ এর নতুন কমিটি পাঁচ বছরের জন্য তৈরি হয়েছে আঠারোই মে ডানলপের এক ব্যাংকুয়েটে হয়ে গেল মহাসমারোহে নতুন কমিটির শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান যেখানে অগ্রহরী বৈশ্য সমাজের প্রতিনিধিরা সকলেই অংশগ্রহণ করেন অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণকারী সকলকেই উত্তরীয় এবং ব্যাচ পরিয়ে সংবর্ধনা জানানো হয় সংস্থার তরফ থেকে যুব সম্প্রদায়ের যোগদান ছিল বেশ চোখে পড়ার মতন অগ্রহরী সমাজের উন্নতির লক্ষ্যে এবং আগামী দিনে সকল স্বীকৃতির স্বার্থে তারা কাজ করবে সামাজিক দায় দায়িত্ব সহ সকল মানুষের সাথে সমাজের সাথে অগ্রহরি বৈশ্য সমাজ আগামী দিনগুলোতে কাজ করার ব্রত নিয়ে এগিয়ে যাবে বলে জানান সংগঠনের নতুন প্রেসিডেন্ট মৃগাঙ্ক অগ্রহরি আসলে কি আছে কি আমাদের সংগঠন पहले से पश्चिम बंगाल यहां पर है हमारा और समय के साथ परिवर्तन जो जरूरत पड़ता है समाज में जो हम लोग का नहीं हो रहा था आज से कम से कम 10 साल पचास साल हो गया है जो हमारा समाज में परिवर्तन नहीं आ रहा था तो और उसके उस नए समाज को नई सोच नई दिशा देने के लिए जैसा कि हम जैसे नया संघ संघ है हम जो है में एक पहले से ही आप बहुत सारे मीडिया जो मौजूद है जो पुराने हमारे साथी रहे हुए हैं यहाँ आए हुए हैं दस साल पहले हमने समाज सेवा का काम किया था और आज भी कर ही रहे हैं तो एक नई दिशा नई सोच के साथ हम लोग जो आज लेके आ रहे हैं क्योंकि हम लोग यहाँ पश्चिम बंगाल में है पश्चिम बंगाल जो हम लोगों की नेत्री आदरणीय ममता बनर्जी जो हम लोगों लोग की है वो सारी यही बात करती है सबको लेके चलना सबको एक साथ चलना चाहे हम हिंदुस्तानी हो किसी भी जात के हो हम हिंदुस्तानी हो बंगाली हो मारवाड़ी हो आपको इस मंच में आज बहुत ऐसा कास्ट भी दिखा होगा तो हमारा सोच अब सबको एक साथ लेके चलने का है अब वो सबको समय नहीं होगा वो रह गया कि किसी कास्ट को लेकर हम चले किसी एक दायरे में हम लेके रहे अब हमें सर को लेके चलना है समाज को आगे बढ़ाने के लिए एक नई दिशा एक नई सोच के साथ जैसे सारा टेक्नोलॉजी चेंज हो चुका है पुराना टेक्नोलॉजी सब देखिए आज आपके हाथ में कैमरा नहीं है सबके हाथ में मोबाइल से है देखिए एक नई टेक्नोलॉजीज़ है जो आप आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं तो वैसे ही समाज को समय आ गया है बदलाव का परिवर्तन का उस परिवर्तन में आगे आने के लिए बदलने के लिए हम लोग एक छोटा सा प्रयास से शुरू हुआ हम लोगों को अभी पश्चिम बंगाल में जैसे हम लोग बहुत बैकवर्ड हैं हमारे समाज बहुत बैकवर्ड से हमको ये हज मतलब अभी, अभी हम लोगों में से एक धर्मशाला भी अदर समाज का है तो हम लोग मांग करेंगे धर्मशाला के लिए हम लोग मांग करेंगे हमारे जो नैतिक अधिकार है पश्चिम बंगाल में हमारा जनता सब कुछ हम लोग का है जिनको हमारा यदि बांग्ला बोलती है अभी बांग्ला बोलते पड़ी हमारा इतना

Video report Priyo Chitro News Kolkata